एक दिन बंदरों का एक झुंड मौगली को पकड़कर एक टूटे फूटे किले में ले गया। वो शोर मचाते और हंसते हुए कहते थे, ये इंसान है, ये हमें इंसानों की तरह चालाक बनाएगा। मौगली ने छुटकारा पाने की कोशिश की, मगर वो बहुत सारे थे। बालू और बगैरा को जब खबर मिली तो वो फौरन हाथी खां के साथ किले की तरफ गए। तीनों ने मिलकर बहादुरी से हमला किया और आखिरकार मौगली को बंदरों के कब्जे से आजाद कराया। इस दिन मौगली ने सीखा कि दोस्ती मुश्किल वक्त में ही पहचानी जाती है। कुछ दिन बाद मौगली दरिया के किनारे खेल रहा था कि अचानक एक बड़ा अरदहा का नमोदार हुआ। कां ने अपनी खौफनाक आंखों से मौगली को घूर कर कहा, मेरे पास आओ, तुम्हें कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन उसकी नजरें जादू की तरह थीं, जो मौगली को सुला सकती थीं। ऐन वक्त पर बगैरा ने छलांग मारी और का को पीछे हटा दिया। मौगली बच गया, मगर उसने जान लिया कि जंगल में हर मुस्कुराहट के पीछे खतरा भी छिपा होता है। मौगली अब नौजवान हो रहा था। वो जानवरों के साथ रहकर उनका हिस्सा बन गया था, मगर शेर खां मुसलसल उसके खिलाफ मंसूबे बना रहा था। वो जानवरों को डराता और कहता, ये इंसान है, उसका कोई जगह नहीं। कुछ कमजोर जानवर उसकी बातों में आ गए, मगर ज्यादातर ने मौगली की बहादुरी देखकर उस पर एतमाद किया। जंगल में खामोशी के साथ एक बड़ी जंग की तैयारी हो रही थी। एक शाम जब सूरज ढल रहा था और जंगल सरख रोशनी में नहा रहा था, शेर खां नमोदार हुआ। उसकी धाड़ ने जमीन हिला दी। जानवर खौफ से इधर उधर भागने लगे। शेर खां ने मौगली को ललकारा, आओ इंसान, आज तेरा फैसला होगा। मौगली ने अपने दिल को मजबूत किया और सीधा आगे बढ़ा। उसकी आंखों में डर नहीं बल्कि अज़म झलक रहा था। जमीन पर जलती हुई एक शाख पड़ी थी। मौगली ने उसे उठाया और ऊंचा करके शेर खां की तरफ बढ़ाया। आग की रोशनी शेर खां के चेहरे पर पड़ी तो वो लर्जने लगा। शेर खां को मालूम था कि आग ही इसकी सबसे बड़ी कमजोरी है। वो पीछे हटने लगा, मगर मौगली ने कदम बढ़ाते हुए कहा, यह जंगल सबका है, किसी एक का नहीं। शेर खां गर्राता हुआ मुड़ा और अंधेरे जंगल में भाग गया। इसके जाते ही फजा में खुशी की आवाजें बुलंद हुईं। बंदर, परिंदे, भेड़िए, हाथी और सब जानवर मौगली के गर्द जमा हो गए। बालू ने उसे गले से लगा लिया और बगैरा ने कहा, आज तुमने साबित कर दिया कि तुम सिर्फ इंसान नहीं बल्कि जंगल के बेटे हो। इस दिन से मौगली जंगल का मुहाफिज माना जाने लगा।